तो दोस्तों ये है 220 पल्सर। इसके कार्बोरेटर में पेट्रोल लीक हो रहा है, तो चलो इस प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। तो दोस्तों चलो इसको खोलते हैं। क्लैंप वगैरह सारा कुछ जंग खा गया है। तो दोस्तों कार्बोरेटर खोल के बाहर निकालना है। खुल तो चुका है पर एक क्लैंप ये जंग खा गया था, इसीलिए थोड़ी दिक्कत हुई, पर फाइनली खुल गया है। दोस्तों कार्बोरेटर निकल गया है। अब देखो इसमें कितनी जंग खा गए हैं, कचरा बहुत ज़्यादा घुस गया है, इसको क्लीन करना पड़ा। तो चलो दोस्तों इसको खोलते हैं और इसकी सफाई करते हैं, क्योंकि इधर से बहुत ज़्यादा लीकेज हो रहा है, इसमें कचरा घुस गया है। दोस्तों ये खुल गया है, इसके अंदर ऐसा कुछ है अंदर, ये सारा कुछ, ये देखो मिट्टी घुस गया है इसमें। इसीलिए यहाँ से निकल रहा था। चलो इसको साफ कर। तो ये पानी से साफ कर दिया है, अभी थोड़ा पेट्रोल से क्लीन करते हैं, फिर 2 घंटे सूखने छोड़ देते हैं। साफ हो गया है कंप्लीट। और इसको भी इधर से निकाल के चेक करना पड़ेगा, इसमें भी कचरा होगा। देखो कितना कचरा है, मेरे हाथ में निकाल के देखता हूँ। देखो ये ऐसा पेट्रोल में जमा होता है, ये टंकी के कारण। चलो इसको भी साफ करते हैं। चलो साफ कर दे। कार्बोरेटर अच्छी तरह से साफ कर लिया है, अब इसको फिटिंग करते हैं। और इधर से पेट्रोल लीक हो रहा है, तो हमारे पास एक पैकिंग नहीं था, इसीलिए
इस पॉलीथिन का उपयोग किया है। सब कुछ सेटअप कर दिया है। अब ये टंकी में थोड़ा सा ज़्यादा कचरा था, इसीलिए इसका यूज़ नहीं किया। डायरेक्ट पाइपलाइन और टंकी का जुगाड़ कर दिया है बोतल से। तो चलो अभी इसमें बैटरी चार्ज नहीं है, तो इसमें 220 सीसी में किक भी नहीं आता है, तो इसको धक्का मार के चालू करना पड़ेगा। चलो धक्का मारते मारते ये लोग थक गए हैं, लेकिन अभी तक बाइक स्टार्ट नहीं हुआ है। ऐसा लगता है पेट्रोल नहीं मिल रहा है, ऐसा लगता है। ला थोड़ा सेट करते हैं, फिर ट्राई करते हैं। चालू तो हो जाएगा, मुझे पता है। बाइक को स्टार्ट करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन नहीं हुआ है।